हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको बताऊंगा कि आज RJ45 कनेक्टर कैसे बनता है, जो नॉर्मली सारी केबल्स नेटवर्क में यूज होता है। ये हमारा कनेक्टर है जिसको कहते हैं RJ45 कनेक्टर, और ये नेटवर्क केबल है Cat6। तो चले मैं आपको बताता हूँ ये कैसे बनता है। ये हमारे क्लिपिंग टूल है और ये कटर है, तो आप इससे इसको केबल को ऐसे राउंड करेंगे। ठीक है, सारे पेयर्स जो है वो आप अलग अलग करेंगे। अलग करके इसकी जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक होती है इसको आप कट करेंगे। ठीक है, उसके बाद आप सारी केबल्स को जो है ना आप 1 बाय 1 खोलेंगे। और सबको स्ट्रेट करेंगे। ठीक है, इस तरह से आप स्ट्रेट करेंगे। और सब स्ट्रेट होने के बाद ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये कोडिंग होती है। पहले हम ऑरेंज वाइट ऑरेंज को साफ करेंगे। आप इसको इन दो उंगलियों से पकड़ेंगे, ठीक है, और ये नाखून से आप इसको पुश करेंगे दो केबल्स को, ऑरेंज वाइट ऑरेंज। फिर इसके बाद हम करेंगे ग्रीन वाइट, ग्रीन वाइट के बाद हम ब्लू करेंगे, ब्लू के बाद हम ब्लू वाइट करेंगे, और फिर उसके बाद हम ग्रीन, और उसके बाद ब्राउन, और ब्राउन वाइट, और फिर ब्राउन। ये सारी केबल्स हम इकट्ठे करके इसको इस तरह से स्ट्रेट करेंगे। ठीक है, आप यहाँ से बिल्कुल इसको टाइट पकड़ीजिएगा और यहाँ से इसको आप स्ट्रेट करेंगे। ठीक है, स्ट्रेट करने के बाद आप इसको चेक करेंगे कि आपकी कोडिंग सही है। ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, ब्राउन वाइट ब्राउन। ये आपकी क्लास B की कोडिंग है जो नॉर्मली यूज होती है हर केबल में। उसके बाद आप इसको कनेक्टर के हिसाब से तकरीबन 1 इंच तक जो है ना आप इसको कट करेंगे केबल को, तो एक्स्ट्रा केबल है वो आपकी हट जाएगी। फिर उसके बाद आप कनेक्टर ऐसे स्ट्रेट पकड़ेंगे और ऑरेंज वाइट ऑरेंज की जो साइड है ये आप बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे कर रखेंगे और इसको अंदर की तरफ पुश करेंगे। ठीक है, पुश करने के बाद आप यहाँ पे चेक करेंगे कि सारी केबल्स जो है ना वो आपकी कनेक्टर की एंड तक आ रही है। अगर आ रही है तो ठीक है, टाइट करके उसके बाद आप क्रिम्पिंग टूल में इसको अंदर कीजिएगा और दोनों हाथों से इसको दबाइएगा। तो ये आपका कनेक्टर रेडी हो गया। तो इसका दूसरा साइड भी मैंने बनाया हुआ है, तो ये दोनों साइड आपके रेडी हो गया। सेम कोडिंग है, इसको स्ट्रेट केबल बोलते हैं और ये आप आराम से इस तरह बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा मेरी नेक्स्ट वीडियो के लिए। इंशाल्लाह मैं आपको नई वीडियोस बना के दिखाऊंगा। अल्लाह हाफ़िज़।